Hello everyone, welcome to the Edu4 IAS online lecture series. In this video, we will be discussing chapter 2 of class 8 NCERT geography book, which is about different types of resources, that is land, soil, water, natural vegetation and wildlife. So let's pick up these resources one by one. The very first resource, land. Earth's mein 29% land hai, 71% water hai. It means the availability of land is very very less. It is basically 29% agar hum isko round off karke 30% bhi lete hain, so us case mein ye jo land hai iski availability bahut kam hai, depending upon ki iske upar kitni population aur kitna sara jo ecosystem hai uska bahar hai. So, ये जो land है ये पूरा का पूरा different areas में distributed है, distributed over different continents, but this land is not of the same quality. Quality wise ये land जो है ये बहुत ही different है, and because of the differences in the quality of the land as well as the overall conditions of nature, population बहुत ही unevenly distributed है. So, इस केस में अगर हम देखेंगे, so basically land and climate ये दो factors हैं जो कि world के ऊपर population distribution को affect करते हैं. Land में usually the areas जहाँ पे हमें थोड़े से harsh conditions मिलती हैं, जैसे rugged areas, mountainous topography, rugged or dissected plateau, steep slopes, barren land, low lying areas जहाँ पे flooding is really very common, और the desert areas. So these are the areas जहाँ पे population generally बहुत ज़्यादा कम मिलती है. On the other hand, coastal areas and plain areas provide best conditions where agriculture, industries, cities, transportation and other economic activities can be very nicely pursued. अब क्योंकि इन एरियाज में सारी बेस्ट कंडीशंस ऑफर हो रही हैं, दैट इज व्हाई प्लेन्स एंड रिवर वैलीज और डेल्टाइक एरियाज आर वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलेटेड एरियाज ऑफ द वर्ल्ड. आपको इसी फैक्ट से यू कैन हैव एन आइडिया कि कितना ज्यादा डिफरेंट जो है वो पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है ग्लोब के ऊपर. 90% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इज लिविंग ओनली ऑन 30% ऑफ लैंड एरिया. सिर्फ 30% ऑफ द अवेलेबल लैंड रिसोर्सेज जो हैं, इट इज़ होम टू 90% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन, और जो रिमेनिंग 70% ऑफ द लैंड एरिया बचा है उसमें सिर्फ 10% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन रह रही है. सो दिस इज हाउ अनइक्वली द पॉपुलेशन इज डिस्ट्रीब्यूटेड ऑन द ग्लोब. लैंड जो है, जो हमारा ये अवेलेबल 30% ऑफ लैंड एरिया है, इट इज़ पुट टू वेराइटी ऑफ यूजेस. तो ये जो अलग अलग यूजेस में हम लैंड को डालते हैं या लैंड को हम यूज करते हैं फॉर अलग अलग पर्पसेस, दैट इज कॉल्ड लैंड यूज. सो अब ये जो लैंड यूज है, आपको हर जगह पे सेम लैंड यूज नहीं मिलेगा. लैंड यूज के पैटर्न्स जो हैं, दे आर वेरिएबल. और ये वेरिएबल पैटर्न्स क्यों हैं? बिकॉज ऑफ डिफरेंट कंडीशंस, बिकॉज ऑफ डिफरेंट फैक्टर्स. हम दो कैटेगरीज में इन फैक्टर्स को लेते हैं. एक होते हैं नेचुरल फैक्टर्स और द फिजिकल फैक्टर्स, एंड द अदर वन आर man-made factors or human factors. So as far as physical factors are concerned, usme topography plays a very important role. Plain areas are more populated as compared to mountainous areas, hilly areas, plateau areas or steep slopes. Yahan pe population bahut zyada kam milegi. Soil agar fertile hai to zyada population density hogi. Agar barren areas hain to wahan pe population bahut zyada kam hogi. Similarly, climate agar harsh hai, agar extreme of climate hai. एक्सट्रीम क्लाइमेट कौन सा होता है? आइदर टू हॉट और टू कोल्ड, टू वेट और टू ड्राई. जहाँ पे भी या तो रेनफॉल की एक्सट्रीम्स है, बहुत ज़्यादा बारिश या बिल्कुल ही कम बारिश, या फिर टेम्परेचर की एक्सट्रीम्स है, बहुत ही ज़्यादा ठंड या बिल्कुल ही गर्मी. सो इन एरियाज में पॉपुलेशन जनरली कम मिलेगी. देन वी हैव मिनरल्स. मिनरल अवेलेबिलिटी इन एनी एरिया इज अ वेरी पॉजिटिव फैक्टर, क्योंकि अगर मिनरल रिसोर्स हैं तो वहाँ पे रेट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट फास्ट होगा, एंड जनरली लोग इन एरियाज में रहते हैं बिकॉज ऑफ बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज.
And finally, water. Water itself is one of the basic necessities of life. और हमें तो पता ही है कि जो human history है उसमें early civilizations हमेशा water के source के पास ही start हुई थी. So जिस area में भी water availability है वहाँ पर population distribution ज़्यादा होगा. On the other hand, जहाँ पर हमारे पास human factors आते हैं, so human factors basically दो हैं. Number one, the population itself and the technology. So, वो एरियाज जहाँ पे लैंड यूज और जहाँ पे लैंड के ऊपर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन रह रही है वहाँ पे लैंड बहुत ज़्यादा ऑल्टर हो चुका है. इन ऑर्डर टू मीट विद द ग्रोइंग डिमांड्स ऑफ पॉपुलेशन लैंड हमेशा एक यूज से दूसरे यूज में कन्वर्ट हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल जंगल काट के एग्रीकल्चरल फील्ड्स आ गई हैं, इंडस्ट्री सेटअप हो गई हैं, नए नए सिटीज़ हैं, नए हाईवेज बन रहे हैं, नई रेलवे लाइंस बन रही हैं, एयरपोर्ट्स बन रहे हैं. सो दैट ऑल डिपेंड्स अपॉन व्हाट इज द साइज ऑफ पॉपुलेशन. जितना ज़्यादा पॉपुलेशन किसी एक एरिया में रह रही है वहाँ का लैंड यूज पैटर्न उतना ही मॉडिफाई हो चुका है. मोर ओवर द फैक्टर ऑफ टेक्नोलॉजी, क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के कारण बहुत ही ग्रेट डिग्री पे लैंड यूज मॉडिफिकेशन चल रहा है. क्योंकि अब टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस्ड है कि देयर इज अ ईज जिसके कारण आप इजीली यू नो स्ट्रक्चर्स बना सकते हो और आप नए नए जो स्ट्रक्चर्स हैं या नए नए जो लैंड यूज पैटर्न्स हैं आप उसमें आप इजीली शिफ्ट आउट कर सकते हो. देन एज फार एज दिस लैंड इज कंसर्न उसको हम क्लासिफाई कर सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ ओनरशिप. तो ओनरशिप के बेसिस पे दो किस्म के लैंड रिसोर्सेज होते हैं, या तो वो कम्युनिटी लैंड है जिसको हम कॉमन प्रॉपर्टी लैंड भी कहते हैं, या फिर वो प्राइवेट लैंड है. प्राइवेट लैंड इज बेसिकली ओन्ड बाय इंडिविजुअल्स. फॉर एग्जांपल इफ आई एम ओइंग अ लैंड तो उस लैंड के रिसोर्सेज को यूज करने का और उस लैंड को इटसेल्फ यूज करने का सोल राइट मेरे पास है एंड no one can else use that land but for me. But on the other hand जहाँ पे community land होता है तो इसके जो resources हैं वो common property है. मतलब इस area में आप fruits जो grow हो रहे हैं या फिर यहाँ पे कोई crop grow हो रही है तो वो जो वो एक proper community है जो उस area में लोग रह रहे हैं वो सारे उसको use कर सकते हैं. So fruits, nuts, fodder, medicinal herbs तो इस common property land की लोग use कर सकते हैं. बट अब बात आती है कि ये जो लैंड रिसोर्सेज हैं हमारे पास आज की डेट में इनकी डिग्रेडेशन जो है वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे हो गई है. लैंड इज ग्रेटली एक्सप्लॉयटेड एंड सिवियरली डिग्रेडेड. तो ये जो रीज़न है फॉर द एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द लैंड, व्हाई सो मच डिपेंडेंस अपॉन द लैंड और व्हाई द लैंड इज बीइंग मॉडिफाइड टू सच अ ग्रेट एक्सटेंट, उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न जो है दैट इज लिमिटेड अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड. हमें पता है कि पूरी अर्थ के ऊपर सिर्फ 30% कॉन्टिनेंटल एरिया है, बाकी तो सारा ओशियन है. तो लैंड तो वैसे ही कम क्वांटिटी में अवेलेबल है. लेकिन जो डिमांड फॉर लैंड है फॉर वेराइटी ऑफ यूजेज, अब चाहे वो एग्रीकल्चरल पर्पसेज के लिए है, चाहे वो ग्रेजिंग लैंड या पास्चर्स के लिए है, या फिर वो हम यूज़ कर रहे हैं फॉर सेटिंग अप ऑफ इंडस्ट्रीज और मे बी एनी अदर पर्पस, तो उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा हाई है बिकॉज ऑफ एवर इंक्रीजिंग पॉपुलेशन. अनदर थिंग दैट लैंड की क्वालिटी इज वेरिएबल. लैंड एवरीवेयर इज नॉट द सेम. एरिया टू एरिया लैंड क्वालिटी में डिफरेंस है. कई लैंड ऐसे हैं जो कि इतनी पुअर क्वालिटी के होते हैं दैट दे कैन नॉट बी यूज फॉर एग्रीकल्चर. Yeah, the rocks beneath the land are so weak that no big structures can be constructed over such land. So, या तो fertility wise बहुत ज़्यादा poor हैं या फिर इस land की rocks इतनी ज़्यादा weak हैं जैसे limestone की बनी हुई हैं जो कि अंदर ही अंदर dissolve हो रही हैं. So, उस case में आप इस land के ऊपर roads, buildings या किसी और बड़े structure को नहीं बना सकते हो because ultimately land नीचे से hollow होता जा रहा है और किसी दिन ये पूरा का पूरा नीचे collapse कर जाएगा. So, that is why whatever the available land is उसको हम बहुत ज़्यादा exploit कर रहे हैं, rather हम उसको over exploit कर रहे हैं जिसके कारण we have the problem of environmental threats. You know, land use change होता जा रहा है. जो भी available land है उसको हम divert कर रहे हैं from one use to another use. सबसे ज़्यादा degraded
जो लैंड है वो आपको कहाँ पे मिलेगा, जहाँ पे एक बार आपने जंगल काट दिया और उसके बाद उसको आपने यूज़ करना शुरू कर दिया. सो बेसिकली यू नो दिस लैंड यूज चेंज, द डाइवर्जन ऑफ लैंड फ्रॉम फॉरेस्टेड एरिया टू एनी अदर फॉर्म ऑफ लैंड यूज बेसिकली लीड्स टू वेराइटी ऑफ एनवायरमेंटल इशूज. एनवायरमेंटल थ्रेट्स कौन कौन से हैं लैंड यूज चेंज के साथ एसोसिएटेड? वी हैव लैंड डिग्रेडेशन, लैंड की क्वालिटी ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम खराब होने लग जाती है, लैंड जो है वो डाइसेक्ट होने लग जाएगा क्योंकि उसके ऊपर जो वाटर है वो बहुत ज़्यादा स्पीड से फ्लो करेगा, जो रेनफॉल है उसका इतना ज़्यादा इम्पैक्ट होगा कि सॉइल लूज होने लग जाएगी और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा सॉइल इरोजन. अब सॉइल इरोजन पे जो फर्टाइल लेयर ऑफ सॉइल होती है, द वेरी फर्स्ट लेयर, टॉप लेयर ऑफ द सॉइल, वो ही पूरी की पूरी वॉश आउट हो जाती है. और अगर टॉप सॉइल ही वॉश आउट हो गई तो एग्रीकल्चर बहुत बुरी तरह से सफर करेगा. ट्रीज अगर हमने काट दिए तो उसके कारण सॉइल लूज हो जाती है, स्पेशली माउंटेनस एरियाज में, क्योंकि माउंटेनस एरियाज में स्टीप स्लोप्स हैं. तो यहाँ पे जो ट्रीज ग्रो करते हैं वो बेसिकली इस सॉइल को अपनी रूट से बाइंड करके रखते हैं. When we cut the forest and change the land use, वहाँ पे excavation शुरू हो गई, वहाँ पे construction activity शुरू हो गई, तो पूरी की पूरी slope unstable हो जाती है, जिसके कारण बड़े बड़े landslides जो हैं they become very common. And moreover, desertification is another very big threat आज के date में. Desertification is simply the extension of deserts. मतलब वो areas जहाँ पे पहले ग्रीन पैचेस थे, जहाँ पे वेजिटेशन थी, अब बिकॉज ऑफ द लैंड यूज चेंज, क्योंकि जंगल काट के वहाँ पे एग्रीकल्चरल फील्ड्स आ गई हैं, वहाँ पे हाईवेज बन गए हैं या सिटीज बन गए हैं. सो इस केस में क्या हुआ है, जो विंड्स हैं अब उनका जो एक नेचुरल बैरियर था जो कि विंड वेलोसिटीज को स्टॉप करता था इन द फॉर्म ऑफ वेजिटेशन, वो अब यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा है. तो विंड्स बहुत स्पीड से ब्लो करती हैं, तो विंड्स डेजर्ट एरियाज की सैंड को धीरे धीरे ट्रांसपोर्ट करके आउटसाइड डेजर्ट ले जाती हैं. और अब क्या हो रहा है, ग्रेजुअली डेजर्ट एक्सपांस लगातार बढ़ता जा रहा है. इन इंडिया ये वाली प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा कहाँ पे आ रही है, साउथ वेस्टर्न पंजाब, नॉर्थ वेस्टर्न हरियाणा, एडजॉइनिंग पार्ट्स ऑफ गुजरात, जो कि राजस्थान के थार डेजर्ट से लगते हुए एरियाज हैं. नेक्स्ट जो थिंग आती है दैट इज द कंजर्वेशन ऑफ द लैंड रिसोर्स, क्योंकि ये जो लैंड रिसोर्स है इसकी क्वांटिटी बहुत, इसकी जो इसका जो अमाउंट है, इसका जो प्रोपोर्शन है वो बहुत ज़्यादा कम है. सो वी कैन नॉट अफोर्ड टू लूज दिस प्रिशियस रिसोर्स, रादर इस रिसोर्स को तो हमें प्रॉपरली कंजर्व करने की ज़रूरत है. तो ये कंजर्वेशन बेसिकली कैसा हो, कैसे होगा, डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म्स हैं. मैकेनिज्म्स इंक्लूड एफॉरेस्टेशन, मतलब ब्रिंग न्यू एरियाज अंडर वेजिटेशन. जहाँ कहीं पे भी आपको बैरन ओपन ग्राउंड नजर आ रहा है वहाँ पे सेटअप ट्रीज. देन लैंड रिक्लेमेशन, जो वेस्ट लैंड पड़े हैं आज की डेट में तो उनको ट्रीट करके, चाहे केमिकल ट्रीटमेंट हो रहा है वहाँ पे, चाहे वहाँ पे कोई फिजिकल ट्रीटमेंट हो रहा है, तो आप लैंड को दोबारा से किसी ना किसी यूज़ में ले आओ. या तो आप उसको एग्रीकल्चर यूज़ में ले आओ अगर सॉइल्स अच्छी कंडीशन में हैं, नहीं तो लैंड को रिक्लेम करके वहाँ पे मे बी ट्री कवर ग्रो किया जा सकता है, या फिर अगर लैंड की क्वालिटी कंस्ट्रक्शन पर्पसेस के लिए ठीक है तो इंस्टेड ऑफ कि नए एरियाज जंगल से काटने से, इन्हीं एरियाज में आप इंडस्ट्रीज वगैरह सेटअप कर सकते हो इफ़ द कंडीशंस आर फेवरेबल. देन रेगुलेटेड यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स. सो ये जो है ना, एग्रीकल्चर आज की डेट में इतना ज़्यादा केमिकली डिपेंडेंट है, केमिकल्स के ऊपर इतना ज़्यादा डिपेंडेंस हो गई है कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जो लैंड क्वालिटी है वो डिटीरियोरेट होती जा रही है. सॉइल केमिस्ट्री चेंज हो गई है, सॉइल के बीच में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स, जो इंपॉर्टेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स हैं, वो भी इन पेस्टिसाइड से मर जाते हैं. सो इनके ऊपर जो ये केमिकल्स के ऊपर डिपेंडेंस है दैट नीड्स टू बी चेक्ड, सो दैट जो लैंड क्वालिटी है वो अच्छे ढंग से मेंटेन रहे. एंड अनदर यहाँ पे एक इशू आता है, दैट इज़ ओवर ग्रेजिंग. ओवर ग्रेजिंग इज़ अ सीरियस थ्रेट. यू नो जनरली क्या होता है, जो कैटल है या हर्ड्स ऑफ शीप्स एंड गोट्स हैं, उनको अनअटेंडेड ग्रास लैंड्स के ऊपर छोड़ दिया जाता है और वो दिन भर ग्रेज कर रही होती हैं. तो इस केस में ये जो कैटल है या जो शीप्स एंड गोट्स हैं, ये बहुत डीप तक ग्रास को
खा लेती हैं, जिसके कारण लैंड एक्सपोज होना स्टार्ट हो जाता है। और एक बार जिस टाइम ये वेजिटेशन क्लियर होने लग जाएगी, ग्रासेस क्लियर होने लग जाएंगी, तो सॉइल एक्सपोज हो जाती है टू इरोजन। सो ये काफ़ी बड़े सीरियस थ्रेट्स हैं। द सेकेंड रिसोर्स, इंपॉर्टेंट रिसोर्स इज सॉइल। अब सॉइल जो है आप कह सकते हो लाइफलाइन है। इट इज़ नॉट रॉन्ग टू से कि सॉइल लाइफलाइन है, क्योंकि सॉइल के ऊपर प्लांट्स ग्रो करते हैं, क्रॉप्स ग्रो करती हैं, और यही हमारा पूरा का पूरा फूड चेन का पार्ट है। सो इस केस में जो सॉइल होती है वो बेसिकली एक थिन ग्रेनी लेयर है, ग्रेन्स के बने हुए होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, विच आर फॉर्म्ड एज अ रिजल्ट ऑफ डिसइंटीग्रेशन ऑफ रॉक्स। तो मतलब रॉक्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम धीरे धीरे डिसइंटीग्रेट होती हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट होती हैं, जो कि लूज होती है और अर्थ की अपर क्रस्ट को कवर अप करता है, जिसको हम कहते हैं सॉइल। सॉइल इटसेल्फ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट लिविंग एनवायरनमेंट है। सॉइल में आपको मिनरल्स भी मिलते हैं, सॉइल्स में हमें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी मिलते हैं, वाटर है, एयर है, तो ये कंप्लीट सेट है ऑफ डिफरेंट आप कह सकते हो कि फैक्टर्स और डिफरेंट एजेंट्स। नाउ एज फार एज अ हेल्दी सॉइल इज कंसर्न, उसमें राइट बैलेंस ऑफ मिनरल होगा। बहुत थिन लेयर है सॉइल को, अगर आप देखो, अगर आप सॉइल की पूरा का पूरा इसका स्ट्रक्चर देखो फ्रॉम टॉप टू बॉटम, जिसको हम सॉइल प्रोफाइल कहते हैं, तो हमें अलग अलग लेयर्स नजर आती हैं। अब ये जो लेयर है, सबसे ऊपर हमें मिलती है टॉप लेयर। अब टॉप लेयर जो है, दिस इज द मोस्ट फर्टाइल लेयर ऑफ द सॉइल। अब इसमें हमें ऑर्गेनिक मैटर भी मिलता है, जिसको हम ह्यूमस कहते हैं, एंड बेसिकली इट इज़ दी फर्टिलिटी ऑफ दिस टॉप सॉइल जो कि डिसाइड करेगा कि ये पर्टिकुलर सॉइल एग्रीकल्चरली कितना ज़्यादा प्रोडक्टिव है। टॉप सॉइल के नीचे आती है सब सॉइल। अब सब सॉइल में बेसिकली रिलेटिवली थोड़े बड़े साइज के पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन टॉप सॉइल और सब सॉइल के बीच में मिनरल फ्लो लगातार चलता रहता है, क्योंकि टॉप सॉइल से जो मिनरल्स हैं वो पानी के साथ परकोलेट करके सब सॉइल में जाते हैं, और कभी कभी सब सॉइल से पानी के साथ इवेपोरेशन प्रोसेस से या फिर कैपिलरी एक्शन से, जिस टाइम पानी सरफेस के ऊपर आता है, तो ये डिजॉल्व मिनरल भी सरफेस के ऊपर आ जाते हैं। सो देयर इज अ वेरी क्लोज लिंक हैपनिंग बिटवीन द टॉप सॉइल एंड द सब सॉइल। थर्ड लेयर आती है वेदर्ड रॉक मटेरियल की, इसको हम रेगोलिथ भी कहते हैं। अब ये वो मटेरियल है जो कि रॉक्स अब टूट के थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में यहाँ पे प्रेजेंट होती है। फर्टिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से दिस इज नॉट फर्टाइल, क्योंकि अनलेस एंड अंटिल बिल्कुल छोटे फाइन ग्रेन्स लाइक पीसेस नहीं होंगे, तब तक वो सॉइल नहीं बनी है। ये तो फॉर्मेटिव स्टेज है बेसिकली। सो यहाँ पे बड़े बड़े पीसेज हैं जहाँ पे अभी वेदरिंग ऑफ द रॉक्स चल रही है। वेदरिंग से क्या मतलब है? ब्रेकडाउन ऑफ रॉक्स, रॉक्स का टूटना इनटू छोटे पीसेस। अब ये जो ब्रेकडाउन है, ये केमिकल प्रोसेस से भी हो सकता है, ये फिजिकल प्रोसेस से भी हो सकता है, बट इवेंचुअली इस प्लेस में बिकॉज ऑफ टेम्परेचर चेंजेस, प्रेशर चेंजेस, बिकॉज ऑफ सर्टन केमिकल रिएक्शंस, जो रॉक्स हैं वो धीरे धीरे टूट के छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो रही हैं। सो ये है हमारा रेगोलिथ और वेदर्ड रॉक मटीरियल। और लास्ट में हमारे पास आता है द बेडरॉक। बेडरॉक मतलब पेरेंट मटेरियल, इंटैक्ट रॉक्स जहाँ पे अभी तक वेदरिंग प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुआ है। सो बेडरॉक तो काफ़ी डेप्थ पे ही हमें मिलता है। देर आर वेराइटी ऑफ फैक्टर्स विच इन्फ्लुएंस सॉइल फॉर्मेशन। यू नो सॉइल फॉर्मेशन एक बहुत स्लो प्रोसेस है। इट टेक्स थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स जस्ट टू फॉर्म 1 सेंटीमीटर थिक ऑफ सॉइल। मतलब इतना स्लो प्रोसेस है कि एक 1 मीटर थिक लेयर को बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाएंगे, और मे बी टेंस ऑफ मिलियंस ऑफ ईयर्स लगेंगे। सो बहुत ही स्लो प्रोसेस है, जो कि अलग अलग फैक्टर्स के ऊपर डिपेंडेंट है। प्राइमरली सॉइल फॉर्मेशन फैक्टर्स अगर हम देखें तो वो है किस किस्म का पेरेंट मटीरियल है, दैट इज द बेडरॉक और द पेरेंट रॉक मटीरियल। जो रॉक्स की प्रॉपर्टी होती हैं, इवेंचुअली सॉइल में वही प्रॉपर्टीज आएंगे, क्योंकि पेरेंट मटेरियल तो उसी रॉक ने दिया था। तो जो सॉइल का मिनरल कंपोनेंट है, सॉइल में जो अलग अलग किस्म के केमिकल प्रोसेसेस चल रहे हैं, सॉइल का जो कलर है, सॉइल की कितनी कितना वो पानी को एब्जॉर्ब कर रहा है, या कितना उसमें पानी रिटेन हो रहा है या रिटेन नहीं हो रहा है, ऑल दीज फैक्टर्स आर डायरेक्टली डिपेंडेंट अपॉन द पेरेंट रॉक मटीरियल। फिर दूसरा आता है रिलीफ।
रिलीफ में हम बात करते हैं ऑल्टीट्यूड की, द हाइट, वी टॉक अबाउट द स्लोप, बिकॉज ये सारी चीज़ें एक्सेलरेट करती हैं या डिसेलरेट करती हैं रेट ऑफ सॉइल इरोजन को. स्टीप स्लोप्स के ऊपर माउंटेनस एरियाज में जो सॉइल है वो बहुत थिन होती है, क्योंकि स्लोपी सरफेस के कारण जो सॉइल है वो इजीली वॉश अवे हो जाती है. ऑन दी अदर हैंड, प्लेन एरियाज में आपको काफ़ी डीप सॉइल्स मिलेंगी, क्योंकि फ्लैट एरियाज हैं तो वहाँ पे ज़्यादा दूर तक सॉइल पार्टिकल्स पानी से ट्रांसपोर्ट नहीं हो पाते हैं. द थर्ड फैक्टर इज फ्लोरा फौना एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. जितना ज़्यादा वेजिटेशन कवर इस एरिया के ऊपर प्रेजेंट है, उतना वहाँ पे जो ऑर्गेनिक मैटर है सॉइल में प्रेजेंट हो सकता है. मोर ओवर, इस एरिया में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, अगर सॉइल में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट हैं, तो फिर वो डेड मटेरियल को, अब चाहे वो डेड आपका वेजिटेशन है या डेड एनिमल्स हैं, मतलब ऑर्गेनिक मटेरियल को वो ट्रांसफॉर्म करके ह्यूमस में कन्वर्ट करेगा, और ये ह्यूमस जो है वो सॉइल को बहुत ज़्यादा फर्टाइल बनाता है. इसके बाद जो नेक्स्ट फैक्टर आता है, दैट्स द क्लाइमेट. अब क्लाइमेट में हम बात करते हैं टेम्परेचर की. क्लाइमेट ऑल्सो इज इन्फ्लुएंस्ड बाय रेनफॉल और वाटर अवेलेबिलिटी. सो इन केसेस में क्या होता है, क्लाइमेट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि रेट ऑफ सॉइल फॉर्मेशन कैसा रहेगा, या फिर उस सॉइल में किस चीज़ की डिफिशेंसी हो सकती है, किस चीज़ की अबंडेंस हो सकती है. हाई टेम्परेचर्स में माइक्रो एक्टिविटी, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एक्टिविटी ज़्यादा स्ट्रांग होती है, इसलिए ह्यूमस जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, ऑर्गेनिक मैटर बहुत जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाता है. लेकिन कोल्डर टेम्परेचर्स में जो ऑर्गेनिक मैटर है वो काफ़ी ज़्यादा रिटेन रहता है. एंड फाइनली वी हैव द फैक्टर ऑफ टाइम, बिकॉज सॉइल फॉर्मेशन इज अ वेरी स्लो प्रोसेस, सो इट इज़ ओनली अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम दैट अ थिन लेयर ऑफ सॉइल इज फॉर्म्ड. एंड मोर ओवर, सॉइल जितना ज़्यादा उसको लंबा टाइम मिला है फॉर फॉर्मेशन, वो उतनी ही मेच्योर सॉइल है. जो जितनी जल्दी बन गई या अभी पुअरली डेवलप्ड है, वो बेसिकली आपकी इमेच्योर सॉइल है, जिसको बहुत ही कम टाइम मिला है फॉर फॉर्मेशन. देन अब सॉइल जो है, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट डिग्रेडेड रिसोर्सेज. अब ये जो डिग्रेडेशन है वो बेसिकली किस लिए है, नेचुरल फैक्टर्स भी हैं, मैन मेड फैक्टर्स भी हैं. मोस्ट ऑफ द केसेस में इट इज़ द मैन मेड फैक्टर्स विच ट्रिगर नेचुरल फैक्टर्स. सो नेचुरल फैक्टर्स एक्सेलरेट क्यों हुए, क्योंकि ह्यूमंस ने ऐसी कंडीशंस क्रिएट कर दी जिसके कारण जो नेचर जो था, रेट ऑफ रिमूवल ऑफ सॉइल कवर था, वो और ज़्यादा फास्ट अप हो गया. सो सॉइल डिग्रेडेशन क्यों होता है, बिकॉज ऑफ हाई इंसिडेंसेस ऑफ फ्लड्स, बिकॉज ऑफ डीफॉरेस्टेशन जिससे सॉइल लूज हो जाती है एंड बिकम्स इजिली इरोडेड, ओवर ग्रेजिंग ऑफ द पास्चर लैंड्स, वो भी सॉइल को एक्सपोज कर देता है. देन केमिकल डिपेंडेंट एग्रीकल्चर, फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स इतने ज़्यादा यूज होते हैं कि पूरी की पूरी सॉइल केमिस्ट्री चेंज हो गई. अगर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव रेनफॉल हो रहा है किसी एरिया में, तो सॉइल जो है वो पानी के साथ बहना शुरू हो जाती है, रेन वॉश, एंड देन ऑफ कोर्स वी हैव लैंडस्लाइड्स. सो दीज आर नेचुरल फैक्टर्स एंड मोस्ट ऑफ द टाइम्स ट्रिगर्ड बाय ह्यूमन एक्टिविटीज, जिसके कारण सॉइल डिग्रेडेशन चलता है. द मेथड्स टू रिटेन सॉइल और टू मेंटेन द हेल्दी सॉइल कवर, टू कंजर्व सॉइल, टू रिड्यूस सॉइल इरोजन, देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड्स. अब इन मेथड्स में क्या आता है, मल्चिंग. अब मल्चिंग में क्या है, हमने एक लेयर क्रिएट कर दी बिटवीन दी ग्राउंड, बेयर ग्राउंड एंड दी एयर एंड वाटर अबव, क्योंकि मोस्ट ऑफ दी सॉइल इरोजन या हवा से होती है. जिस टाइम डिफ्लेशन हो जाता है, हवा अपने साथ सॉइल पार्टिकल्स को उड़ा लेती है या पानी अपने साथ वॉश करके ले जाता है. सो हमें बेसिकली सॉइल को प्रोटेक्ट करना है फ्रॉम विंड एंड वाटर. अब उसको करने के लिए क्या किया, जो रेजिड्यू है ऑफ क्रॉप्स का, राइस कल्टीवेशन हुई तो जो राइस स्ट्रॉज हैं उनको जलाने की बजाय फील्ड में ही स्प्रेड कर दो. तो हमने क्या किया, सॉइल के ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर बना दी, ये है मल्चिंग. अनदर प्रोसेस, कंटूअर बैरियर्स. अब कंटूअर बैरियर्स हम बेसिकली स्लोप्स के ऊपर बनाते हैं. स्लोप्स में हमने क्या किया, बैरिकेडिंग कर दी. बैरिकेडिंग किसे की, वेजिटेशन से. अब ये जो वेजिटेशन है, ग्रास लगा दी, यहाँ पे स्टोन्स रख दिए या मिट्टी की ही बैरिकेडिंग कर दी, सो देट वो पानी के फ्लो को रोक देगा. सेम प्रोसेस है रॉक डैम. रॉक डैम में भी अगर एक
पानी पास कर रहा है, एक स्ट्रीम ऑफ वाटर है या कनाल से पानी आ रहा है, तो बीच में पत्थर लगा लो। आइडिया क्या है, जो पानी का फ्लो है उसको हमने स्लो डाउन कर दिया है। एज द वाटर स्लोज डाउन तो वो सॉइल को इरोड नहीं कर पाएगा। देन वी हैव टेरेस फार्मिंग विच इज कॉमनली प्रैक्टिस इन द माउंटेनस एरियाज। वैसे ही कंटूर प्लोइंग है, ये भी माउंटेनस एरियाज में बहुत कॉमन होती है। टेरेस फार्मिंग में तो हमने पूरे माउंटेन स्लोप को टेरेसेस में स्टेप्स लाइक पैटर्न में कट कर लिया, तो उससे क्या होता है, आपने जो एक स्लोप थी उसको ब्रेक दे दिया। अब क्योंकि वो स्टेप्स के फॉर्म में है तो अगर पानी मूव करेगा, रेन वाटर इज मूविंग, सो इट इज नाउ मूविंग, इट इज नाउ मूविंग वेरी स्लोली एंड इट इज ब्रेकिंग, एंड एज सच सॉइल इरोजन नहीं हो पाएगा। सिमिलरली कंटूर प्लोइंग में क्या है, हमने अपनी फील्ड को प्लो किया है अक्रॉस, परपेंडिकुलर टू द माउंटेन स्लोप। अगर आप फील्ड को प्लो कर रहे हो परपेंडिकुलर टू द माउंटेन स्लोप, तो हमने क्या किया है, पानी के बहाव को रोक दिया है। सो जिस स्पीड से वाटर नीचे आता है वो रिटार्ड हो जाता है, बिकॉज फील्ड जो है उसमें एक रिज फरो सिस्टम है, तो उसके कारण वाटर इंटेंसिटी ब्रेक होने लग जाती है। अनदर थिंग इज इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग में पैरेलली हम दो किस्म की क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं, एक क्रॉप जो फास्ट मैच्योरिंग है, दूसरी क्रॉप जो स्लो मैच्योरिंग है, ये अपना टाइम लेती है। सो बाय द टाइम फास्ट मैच्योरिंग क्रॉप रेडी टू हार्वेस्ट है, तब तक जो स्लो मैच्योरिंग क्रॉप थी वो भी इतनी फैल गई कि उसने पूरी सॉइल को कवर अप कर दिया। आइडिया क्या है, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, वाटर और विंड से सॉइल को बचाना है। वैसे ही शेल्टर बेल्ट्स, ट्रीज लगा दो, प्लांट ट्रीज अक्रॉस दी बाउंड्री ऑफ द फार्म, तो उससे विंड वेलोसिटी जो है वो ब्रेक हो जाती है। सो दीज आर द डिफरेंट मीन्स बाय वे ऑफ विच वी कैन प्रोटेक्ट दी सॉइल। तीसरा जो रिसोर्स आता है, दैट्स वाटर। हमें पता है कि जो वाटर है वो बहुत ही प्रेशियस रिसोर्स है। दो ग्लोब के ऊपर 71% ऑलमोस्ट जो लैंड है वो जो अवेलेबिलिटी है वो वाटर की है, लेकिन ये सारा का सारा वाटर हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। 97% ऑफ ऑल द वाटर प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ इज फाउंड इन ओशियंस, और ये वाटर जो है वो सलाइन वाटर है विच कैन नॉट बी यूज डायरेक्टली। फ्रेश वाटर जो है वो सिर्फ 3% है, और इस 3% में भी जो 2% फ्रेश वाटर है, रादर स्लाइटली मोर देन 2%, वो फ्रोजन स्टेट में है, ग्लेशियर्स में, एंटार्क्टिका में, ग्रीनलैंड में, आर्कटिक ओशन में। रिमेनिंग लेस देन 1% इज द फ्रेश वाटर। तो सारी की सारी जो हमारी डिपेंडेंसी है, हमारी वाटर रिक्वायरमेंट है, दैट इज बीइंग मेट ओनली बाय दिस लेस देन 1% ऑफ वाटर। दैट इज वाई ये जो वाटर रिसोर्स है ये बहुत ही ज्यादा प्रेशियस है। और वाटर साइकिल तो खैर आप लोगों को पता ही है, विच इज द साइक्लिकल फ्लो ऑफ वाटर इन द इकोसिस्टम और इन द अर्थ्स जियोस्फीयर। तो एटमोस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर, लिथोस्फीयर के बीच में ये जो साइक्लिकल फ्लो ऑफ वाटर है बाय वे ऑफ कंडेंसेशन, इवेपोरेशन, प्रेसिपिटेशन, तो उसको हम वाटर साइकिल कहते हैं। अब बात यह है कि ये जो फ्रेश वाटर सप्लाई है ये बहुत ज़्यादा कम है। ये फ्रेश वाटर आपको रिवर्स में मिल रहा है, पॉन्ड्स में मिल रहा है, लेक्स में है, ग्राउंड वाटर है, एंड इट इज़ लेस देन 1%, एंड इट इज़ मीटिंग ऑल द ह्यूमन नीड्स। इट इज़ यूज फॉर ड्रिंकिंग पर्पसेज, इट इज़ यूज फॉर वॉशिंग, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रीज एंड जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और अदर यूजेस। सो सिर्फ इतना सा कम प्रपोर्शन ऑफ वाटर इतने सारे पर्पसेज सॉल्व कर रहा है। दैट इज वाई जो वाटर रिसोर्स है उसकी स्केयरसिटी है। अब ये स्केयरसिटी क्यों है, शॉर्टेज क्यों हुई है वाटर की, कई रीजंस है। शॉर्टेज या तो आपके एब्सोल्यूट सप्लाई ऑफ वाटर ही कम है, या फिर इतना ज़्यादा कंटेमिनेशन हो गया है, हमने अपनी एक्टिविटीज़ से वाटर को इतना ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर दिया है, पोल्यूशन लेवल्स बहुत ज़्यादा हाई हैं कि अब वो अनफिट फॉर ड्रिंकिंग या अनफिट फॉर कंजम्पशन है। सो मेजर फैक्टर्स क्या आते हैं, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हुई तो पॉपुलेशन रिलेटेड डिमांड्स भी इंक्रीज हो गई। सो ज़्यादा कैश क्रॉप्स चाहिए, ज़्यादा इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स चाहिए, ज़्यादा अर्बनाइजेशन हो रही है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हैज़ इम्प्रूव्ड एंड दिस हैज़ लेड टू द शॉर्टेज ऑफ वाटर। ये देखो, ये है सिनारियो।
दिस इज द सिनेरियो ऑफ द वर्ल्ड. ये आपको जितने भी डार्क ऑरेंज पैचेस या रेड पैचेस नजर आ रहे हैं, दीज आर दोज एरियाज जहां पे वाटर स्कैरसिटी वर्ल्ड में सबसे ज्यादा चल रही है. वॉट इज अलार्मिंग इज द फैक्ट दैट वर्ल्ड की जो मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्रीज हैं वो बेसिकली सारी की सारी ट्रॉपिकल कंट्रीज हैं. सो यू लुक एट बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान, चाइना, ब्राज़ील. ब्राज़ील तो खैर चलो अभी थोड़ा सा कम वाले में आ रहा है. हेयर यू सी मेक्सिको, और यू लुक एट इंडोनेशिया, और यू लुक एट दिस एंटायर मिडिल ईस्ट एंड सहारा रीजन. ये वो एरियाज हैं जहाँ पे पानी की एक्यूट शॉर्टेज है. प्लस दीज आर द एरियाज जहाँ पे पॉपुलेशन सेगमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा इनॉर्मस है. वर्ल्ड की मैक्सिमम पॉपुलेशन आपको इन एशियन कंट्रीज में मिल रही है या आपको मेक्सिको में मिल रही है. सो ये एक दूसरा बड़ा चैलेंज है. मैंने आपको बताया कि जो अवेलेबल वाटर रिसोर्सेज हैं वो हाईली कंटामिनेटेड हैं, उनमें बहुत ज़्यादा पोल्यूशन लेवल जो है वो बढ़ा हुआ है. और ये पोल्यूशन लेवल का बढ़ने का जो एक सबसे बड़ा रीज़न है दैट इज़ इंडस्ट्रीज. क्योंकि इंडस्ट्रीज क्या करती हैं, अपने अनट्रीटेड वेस्ट वाटर को लैंड में ऐसी डाल देती हैं. इवेंचुअली एनी लिक्विड थिंग प्रेजेंट ऑन द लैंड विल एंड अप इन ओशंस. सो वो रिवर्स को पोल्यूट करते करते, लेक्स को पोल्यूट करते करते, अल्टीमेटली ओशंस में जाके भी पोल्यूशन कर रही हैं. सो दे अलग अलग किस्म के नाइट्रेट्स हैं, मेटल्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं जो कि इन पानी में प्रेजेंट है. या तो इंडस्ट्रीज से आ रहा है अनट्रीटेड वेस्ट सारा का सारा, या फिर एग्रीकल्चर, वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है. क्योंकि एग्रीकल्चरल केमिकल्स जो हम यूज़ करते हैं, दैट इज़ आपके फर्टिलाइजर्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, इंसेक्टिसाइड्स हैं, तो ये सॉयल से परकुलेट होते होते इवेंचुअली नीचे अंडरग्राउंड वाटर टेबल तक पहुंच जाते हैं और वो पूरे ग्राउंड वाटर को भी कंटामिनेट कर देते हैं. एंड व्हेन वी ड्रिंक दिस कंटामिनेटेड वाटर देन डेफिनेटली वी आर हैविंग ग्रेट डील ऑफ प्रॉब्लम्स. छोटी छोटी प्रॉब्लम्स, डिहाइड्रेशन या फिर यू नो आउटब्रेक ऑफ कॉलरा या दूसरे वाटर बॉर्न डिजीजेज से लेते लेते अल्टीमेटली कैंसरस जो डिजीजेज हैं तो वहाँ तक ये सिचुएशन पहुँच जाती है. राइट. सो इंडस्ट्रियल एफ्लुएंस हो गए, एग्रीकल्चरल केमिकल्स हो गए, प्लस अनट्रीटेड सीवेज. अब जो ये वेस्ट वाटर है, स्पेशली जो सीवेज पाइप्स हैं, सीवर्स हैं हमारे, तो यहाँ से भी जो केमिकल्स हैं या फिर जो ये वेस्ट सीवेज है पूरा का पूरा, ये भी अल्टीमेटली रिवर्स या ग्राउंड वाटर तक पहुँच जाता है, हेंस कंटामिनेटिंग एनीथिंग विच कम्स अंडर इट्स वे. द मेन मेथड्स ऑफ कंजर्वेशन ऑफ वाटर रिसोर्सेज इज द नेचुरल प्यूरिफिकेशन. नेचुरल प्यूरिफिकेशन कैसे होगी, फॉरेस्ट एंड वेजिटेशन से. जितना ज़्यादा फॉरेस्ट कवर, जितना ज़्यादा वेजिटेशन कवर, उतना जो रेन वाटर है वो धीरे धीरे सॉइल के नीचे परकुलेट करेगा और वो अपने आप नेचुरल फिल्टर से होते होते फ्रेश वाटर कलेक्ट हो जाएगा. उसके अलावा जो फैक्ट्रीज हैं, इंडस्ट्रीज हैं, दे शुड ट्रीट देयर केमिकल्स और दिस केमिकल लेडन वाटर जो उनके एफ्लुएंट्स हैं, दे शुड बी ट्रीटेड बिफोर ड्रेनिंग आउट ऑन द लैंड. वाटर हार्वेस्टिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मीन्स. दिस इज वाटर हार्वेस्टिंग, जिसमें हर घर में हम एक कलेक्टिंग सिस्टम बना सकते हैं और रेन वाटर को स्टोर कर सकते हैं. दैट रेन वाटर कैन बी स्टोर्ड आइदर एज अ ओवरहेड टैंक और इट कैन बी स्टोर्ड एज अंडरग्राउंड टैंक. अंडरग्राउंड टैंक तो ऑफकोर्स सीधे ग्राउंड वाटर में ही जाके रेन वाटर को पहुँचाएगा एंड रेन वाटर इज वेरी प्योर. ऑन दी अदर हैंड जो स्टोरेज टैंक है, इसको हम अपने डे टू डे वाटर यूसेज के लिए काम कर लेके आ सकते हैं. जैसे वॉशिंग है या फिर वाटरिंग ऑफ प्लांट्स है इन द गार्डन्स या किसी क्लीनिंग पर्पज़ के लिए इस रेन वाटर को यूज़ किया जा सकता है. सो आपने रेन वाटर ही कलेक्ट कर लिया और आपने उसी रेन वाटर को ईजिली यूज़ कर लिया. सी ये जो रेन वाटर है ना, ऑन एन एवरेज वन स्पेल ऑफ रेनफॉल, दो घंटे अगर लगातार बारिश पड़े तो कितना पानी आप उसमें से सेव कर सकते हो, 8,000 liters. एंड 8,000 liters इज़ अ बिग अमाउंट ऑफ वाटर जो कि आप बाद में किसी भी पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हो. इसके अलावा
जो कनाल्स हैं उनकी प्रॉपर लाइनिंग होना ज़रूरी है, सो दैट जो वेस्टेज ऑफ वाटर चल रही है बाय वे ऑफ सीपेज वो मिनिमम है। तो कनाल की साइड से जिस टाइम लगातार पानी सीप करके आसपास की फील्ड्स में जा रहा होता है और वेस्ट हो रहा होता है, सो वो हम चेक कर सकते हैं। देन इन एरियाज ऑफ लेस रेनफॉल वी कैन गो इन फॉर द न्यू मीन्स ऑफ इरीगेशन लाइक ड्रिप इरीगेशन और स्प्रिंकलर इरीगेशन, जिससे सिर्फ एक कम अमाउंट ऑफ पानी जो है वो फील्ड्स में अवेलेबल होता है जहाँ पे रूट्स हैं प्लांट्स की और पूरी की पूरी फील्ड को वाटर करने की ज़रूरत नहीं है। सो दिस ऑल्सो प्रिवेंट्स वेस्टेज ऑफ वाटर। देन द नेक्स्ट रिसोर्स नेचुरल वेजिटेशन। नाउ एज फार एज नेचुरल वेजिटेशन इज कंसर्न, तो ये है हमारा बायोस्फीयर का पार्ट, एक नैरो जोन जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है, दैट इज योर बायोस्फीयर। और बायोस्फीयर में हमें अलग अलग इकोसिस्टम्स मिलते हैं। इकोसिस्टम्स क्या हैं? ये बेसिकली वो एरियाज हैं प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ जहाँ पे एक इंटर रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है बिटवीन द नेचुरल लैंडस्केप एंड द फ्लोरा एंड फौना ऑफ दैट पर्टिकुलर एरिया। तो ये दोनों फैक्टर्स आपस में डिपेंडेंट है, फिजिकल फैक्टर्स एंड बायोटिक फैक्टर्स, और आप कह सकते हो कि ये फ्लोरा एंड फौना ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। मोर ओवर देर इज इंटरडिपेंडेंस बिटवीन द डिफरेंट एनिमल और डिफरेंट फौनल कम्युनिटीज ऑल्सो। सो विदिन द इकोसिस्टम, विदिन द बायोस्फीयर वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम। प्लांट्स या वेजिटेशन इंपॉर्टेंट क्यों है? नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग बिकॉज दे आर द नेचुरल हैबिटैट्स। ये एनिमल्स को शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, प्लस ये फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में ऑक्सीजन जनरेट करते हैं विच इज़ वेरी यूजफुल फॉर ऑल द लिविंग कम्युनिटी। ये सॉइल को प्रोटेक्ट करते हैं सो दैट सॉइल इरोजन जो है वो चेक हो जाए। दे एक्ट एज शेल्टर बेड्स जो कि विंड वेलोसिटी को चेक करते हैं और सॉइल इरोजन को फिर से रोकते हैं। दे हेल्प इन रिचार्जिंग अंडरग्राउंड वाटर टेबल एंड उसके अलावा देर आर वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स विच आर ऑब्टेंड फ्रॉम फॉरेस्ट, टिम्बर, गम्स, रेजिन्स, मेडिसिनल प्लांट्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ नट्स, रबर, ऑयल्स, तो ये सारे जो हैं ये हम लेते हैं फ्रॉम दीज फॉरेस्ट एरियाज। इसके अलावा अलग अलग किस्म की वाइल्ड लाइफ जो है दैट इज़ ऑल्सो प्रेजेंट इन दी नेचुरल सिस्टम। और इस वाइल्ड लाइफ को अगर हम देखें तो इसमें ये जो वाइल्ड लाइफ है ये हमें वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स दे रही है, काफ़ी सारे रिसोर्सेज हम इनसे डिराइव करते हैं, फूड है, मिल्क है, हाइड्स एंड स्किन्स हैं, फर्स हैं, तो जो कि हम अलग अलग प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए यूज़ करते हैं। देन वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंसेक्ट्स जैसे हनी बी जो है, हनी बी सबसे इंपॉर्टेंट पॉलिनेटर्स हैं, पॉलिनेशन प्रोसेस जिससे फ्लावर्स ग्रो हो रहे हैं और ये वेजिटेशन जो है वो हेल्दी स्टेट में रहती है, तो वो बीज एक बहुत इंपॉर्टेंट काम प्ले करते हैं, रोल प्ले करते हैं। सिमिलरली वी हैव वल्चर्स। नाउ एज फार एज वल्चर्स आर कंसर्न ये हैं नेचुरल क्लेंजर ऑफ द इकोसिस्टम क्योंकि ये स्केवेंजर्स हैं। वल्चर्स नेवर हंट, रादर दे फीड अपॉन डेड एनिमल्स। सो उससे क्या करते हैं ये, व्हेन दे फीड अपॉन द डेड एनिमल्स तो उनके बॉडी में प्रेजेंट जो केमिकल कंपाउंड्स होते हैं उनको दोबारा से वो डिकम्पोज करके सॉइल में अवेलेबल करवाते हैं सो दैट नेक्स्ट टाइम दोबारा से प्लांट्स अपने रूट्स के थ्रू इन न्यूट्रिएंट्स को ले लें और वो पूरा का पूरा जो एक फूड चेन है, एक फूड साइकिल है, वो लगातार चलता रहे। सो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स विच आर प्रेजेंट इन दी नेचर। वेजिटेशन को अगर हम देखें डिपेंडिंग अपॉन द क्लाइमेटिक कंडीशंस वेजिटेशन वेरिएबल है। जब भी वाटर अवेलेबिलिटी ज़्यादा है सो वेजिटेशन बहुत लग्जूरियसली ग्रो करती है। इट मीन्स देर इज़ अ डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन वाटर अवेलेबिलिटी एज वेल एज वेजिटेशन। तभी आपने देखा होगा कि रेनी सीजन में एवरीथिंग टर्न्स ग्रीन, छोटी छोटी ग्रासेस भी ग्रो हो जाती हैं क्योंकि पानी की अवेलेबिलिटी है। सो इन एरियाज ऑफ हैवी रेनफॉल क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर अवेलेबल है हमें बहुत ज़्यादा डेंस वेजिटेशन मिलती है, लेकिन जैसे जैसे रेनफॉल का अमाउंट कम होता है वैसे वैसे वेजिटेशन जो है वो स्पार्स होने लगती है, उसकी डेंसिटी भी कम हो रही है, उसकी हाइट भी कम हो रही है। इन एरियाज ऑफ हैवी रेनफॉल हमें बहुत ही डेंस ट्रीज मिलेंगे,
और बहुत टॉल ट्रीज मिलेंगे। इन एरियाज ऑफ मॉडरेट रेनफॉल ट्रीज की हाइट भी कम हो गई और डेंसिटी कम हो गई, अब वो थोड़े से ओपन फॉरेस्ट हैं। वेयर एज इन द ड्राई एरियाज हमें बुश या कैक्टस टाइप की वेजिटेशन मिलेगी जो कि वैक्सी स्टेम होती है और थॉर्न्स होते हैं, सो दैट वो इतनी हार्श कंडीशंस को सर्वाइव कर पाए। एंड ऑन द अदर हैंड पोलर एरियाज में वेजिटेशन के नाम पे हमें मिलते हैं मॉसेस एंड लिचेंस और कभी कभी थोड़े से फ्लावरिंग प्लांट्स मिलते हैं। सो वेजिटेशन देखो, जैसे जैसे कंडीशंस चेंज हुए, क्लाइमेटिक कंडीशंस, वेजिटेशन का नेचर भी चेंज हो गया। कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे हमारे पूरे के पूरे अर्थ का जो एक हेल्दी बैलेंस बना हुआ है, एक इकोलॉजिकल बैलेंस है, दैट विल बी मेंटेन्ड ओनली वेन देर इज ऑप्टिमम कंजर्वेशन ऑफ द नेचुरल रिसोर्सेज। अब ये जो कंजर्वेशन है ये बेसिकली हम कैसे कर सकते हैं? देर इज अ नीड फॉर अवेयरनेस। यू नो ह्यूमन एक्टिविटीज हमने ऑलरेडी देखी हैं कि हाउ दे आर डिस्ट्रॉइंग दी एरियाज। अब ह्यूमन एक्टिविटीज में क्या है, डिफॉरेस्टेशन चल रहा है, सॉइल इरोजन हो रहा है, देन वी आर यू नो कहीं पे सुनामी आ रही है, कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज़ हैं, देन मे बी लैंड यूज चेंज इतना ज़्यादा हो रहा है कि इट इज़ लीडिंग टू द टोटल डिस्ट्रक्शन ऑफ फ्लोरा एंड फौना। सो इस केस में इस फ्लोरा एंड फौना को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। एक बहुत ही इफेक्टिव मीन्स जो है दैट इज़ द नेटवर्क ऑफ प्रोटेक्टेड एरियाज। एरियाज जिनको हम ईयर मार्क कर लेते हैं एज प्रोटेक्टेड एरियाज, जिसमें कोई भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी, कोई भी ह्यूमन डेवलपमेंटल एक्टिविटी इज प्रोहिबिटेड। इन एरियाज में जो फोकस होता है दैट इज ओनली अपॉन द कंजर्वेशन ऑफ आइदर सम स्पेशल स्पीशीज और मे बी द एंटायर लैंडस्केप। तो अलग अलग कैटेगरीज हैं, जैसे हमारे पास नेशनल पार्क्स हैं जो कि पूरा का पूरा एक हैबिटेट को कंजर्वेशन ऑब्जेक्टिव से बनाया गया है, या फिर हमारे पास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं विच आर टारगेटेड टूवर्ड्स द कंजर्वेशन ऑफ अ हैबिटेट ऑफ अ पर्टिकुलर स्पीशीज, जैसे टाइगर रिजर्व्स, एलिफेंट रिजर्व्स, सो वो बन जाते हैं, तो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं। देन हमारे पास आता है नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व्स, दीज आर वेरी ह्यूज एरियाज, इनका जो साइज़ है ना वो बहुत बड़ा होता है बायोस्फीयर रिजर्व्स का, और बायोस्फीयर रिजर्व एक बहुत बड़े इकोलॉजिकल स्पेस को मेंटेन करने के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। सो ये वो एरियाज हैं जहाँ पे यू नो रिसर्च एक्टिविटी भी कैरी हो रही है, प्लस इन बायोस्फीयर रिजर्व्स एक बहुत बड़ा इकोलॉजिकल सेक्शन ऑफ द अर्थ, आप कह सकते हो बायोम, बायोम होता है बहुत बड़े साइज का जो इकोसिस्टम होता है उसको हम बायोम कहते हैं। सो बायोस्फीयर रिजर्व्स आर बेसिकली focused upon the conservation of these huge biomes. Apart from that, conservation of creeks, जो कि coastal areas में होते हैं, narrow inlets of water, जिनको हम creeks कहते हैं, या lakes हैं, wetlands हैं, they are also very important because these lakes, creeks and wetlands, they are rich ecosystems for variety of aquatic birds and animals. So एंड प्लांट्स ऑल्सो, सो दैट इज़ वाई दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर हम प्रोटेक्टेड एरियाज का नेटवर्क नहीं बनाएंगे देन हमारा जो वाइल्ड लाइफ रिसोर्स है वो बहुत ज़्यादा एक्सपोज है टू हंटिंग एंड पोचिंग। तो एक्टिविटीज ऑफ पोचिंग वेयर यू नो एनिमल को उनके प्रोडक्ट्स के लिए हंट किया जाता है, दैट्स वेरी वेरी बिग प्रॉब्लम, बिग इशू ऑल ओवर द वर्ल्ड, एंड दैट इज़ वाई देर इज़ अ रिक्वायरमेंट ऑफ प्रोटेक्टेड एरियाज, नेटवर्क ऑफ प्रोटेक्टेड एरियाज, राइट। इसके अलावा वेराइटी ऑफ अवेयरनेस प्रोग्राम्स कैन बी जनरेटेड, जैसे वन महोत्सव होता है, वीक लॉन्ग फेस्टिवल है इंडिया में, हम सेलिब्रेट करते हैं इन द मंथ ऑफ जुलाई, फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई, जिसमें यू नो वर्कशॉप्स होती हैं, सेमिनार्स कंडक्ट किए जाते हैं, स्कूल्स कॉलेजेस में प्रोग्राम्स होते हैं, एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू सेंसिटाइज पीपल रिगार्डिंग द इम्पॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट, इम्पॉर्टेंस ऑफ वेजिटेशन, इम्पॉर्टेंस ऑफ फ्लोरा एंड फौना, सो दैट उनके माइंड में एक सेंसिटिविटी आए एंड दे ऑल्सो बिकम रिस्पॉन्सिबल फॉर द यू नो दिस थिंग कंजर्वेशन ऑफ नेचर।
प्लस वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ लॉज ऑल्सो. अब जैसे हमारे पास कई कैटेगरीज ऑफ एनिमल्स होते हैं, जैसे एंडेंजर्ड एनिमल्स हैं, वल्नरेबल एनिमल्स हैं, या जो थ्रेटन्ड कैटेगरी ऑफ फ्लोरा एंड फौना है. तो ऑफकोर्स अगर इस तरह से हमने स्ट्रिक्ट लॉज बना रखे हैं, देन हंटिंग फॉर दीज थ्रेटन्ड स्पीशीज इज अ पनिशेबल ऑफेंस. सो स्ट्रिक्ट लॉज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ऐसा ही एक इंटरनेशनल स्केल पे हमारे पास एक लॉ है जिसको हम कहते हैं साइट्स. बेसिकली दिस इज़ व्हाट, दिस इज़ अ कन्वेंशन ऑन द इंटरनेशनल ट्रेड ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड इन एंडेंजर्ड स्पीशीज ऑफ वाइल्ड फ्लोरा एंड फौना. सो ये जो साइट्स है, ये बेसिकली एफर्ट है इंटरनेशनल लेवल पे ऑफ वेरियस गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एंड प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन विच प्रोहिबिट द ट्रेड इन द प्रोडक्ट्स ऑफ और यू कैन से द बॉडी पार्ट्स एंड अदर प्रोडक्ट्स डिराइव्ड फ्रॉम इंडेंजर्ड फ्लोरा एंड फौना. सो दिस बिकम्स रियली वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अगर इस तरह के स्ट्रिक्ट लॉज एग्जिस्ट कर रहे हैं, देन डेफिनेटली वी कैन एक्सपेक्ट कि हमारा जो इकोलॉजिकल बैलेंस है, प्लस जो हमारे नेचुरल वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज हैं, वो प्रोटेक्टेड रहेंगे. राइट, सो दिस इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. नाउ टाइम टू टेस्ट योर नॉलेज. The uneven distribution of population in the world is due to the varied characteristics of land and climate. The example of common property resource is the community land. That's the common one. What is the use of land for different purposes like agriculture, forestry, mining, industries, etc. called? That's the land use. Which of the following determine the use of land? It is basically all of these: availability of water, availability of soil conditions and climatic conditions, vegetation, topography. Answer is all of these. The lowermost layer of the rock of the soil is called parent rock, whereas the top one is called topsoil. Which of the following is used for soil conservation? Mulching, shelter belts, contour plowing, all are the methods by way of which soil conservation can be undertaken. Hence the answer, all of these. Which is not an example of groundwater? Groundwater is basically all the water which is present below the ground. Hence, water flowing in rivers is not part of it, because water flowing in the rivers is the part and parcel of surface water, not the groundwater. Large scale destruction of forest cover and arable land has occurred basically because of two reasons. Number one, the ever growing population, and secondly, the ever growing demand of this population. So both A and B are the factors responsible for depletion of resources. Right, so this is all about this chapter. See you next time with another chapter of geography. Until then, keep safe, keep learning. Bye.